Good morning, students. Today's in front of you, I, Anita. Uh, we will going to start chapter 8, Great Sons of India. कि इंडिया के ग्रेट सन्स. सो भारत रत्न इज द हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड ऑफ द रिपब्लिक ऑफ इंडिया. कि जो हमारा भारत रत्न अवार्ड है ये सबसे हाईएस्ट अवार्ड माना जाता है सिविलियन के लिए रिपब्लिक ऑफ इंडिया के अंदर, हमारे देश के अंदर. It is giving for outstanding service towards advancement of art, science and literature and in the recognition of public services of the highest order. एंड ये जो आपका सर्विस, ये जो आपका अवार्ड है, भारत रत्न अवार्ड है, ये किसके लिए दिया जाता है कि अगर जिन्होंने आर्ट, कला, साइंस एंड लिटरेचर के फील्ड के अंदर कुछ बड़ा किया है, मतलब बहुत अच्छा इंप्रेसिव जिन्होंने वर्क किया. ओके, सो रीड द डिस्क्रिप्शन एंड राइट द नेम्स ऑफ द रेसिपेंट. यूज द हेल्प बॉक्स. तो हमें जो डिस्क्रिप्शन गिवन है उसको रीड करना है, नेम रेसिपेंट का नेम राइट करना है और विद द हेल्प ऑफ हेल्प बॉक्स. की हेल्प बॉक्स नीचे गिवन दे रखा है, उसकी हेल्प से हमें फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है. सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट, ही इज इंडियाज वेल नोन सितार प्लेयर. जो जिनका नेम हमें बताना है अभी, वो इंडिया के सबसे फर्स्ट इंडिया के जो वो वेल नोन सितार प्लेयर है, सितार बजाते हैं. ही इज़ द फादर ऑफ अमेरिकन सिंगर नोरा जोन्स एंड सितार प्लेयर अनुष्का. ये जो हैं हमारे एक अमेरिकन सिंगर हैं नोरा जोन्स एंड एक सितार प्लेयर हैं हमारे अनुष्का, उनके फादर भी हैं. ओके, क्या नेम हो जाएगा इनका? रविशंकर. सेकेंड वन, ही वॉज अ फ्रीडम फाइटर एंड फॉलोवर्स ऑफ गांधीयन प्रिंसिपल. ये जो हमारे हुए हैं ये फ्रीडम फाइटर हुए हैं एंड गांधी जी थे हमारे, उनकी पॉलिसीज को, उनके प्रिंसिपल्स को ये फॉलो करते थे. आफ्टर इंडिपेंडेंस ही बिकेम द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ असम. इंडिपेंडेंस के बाद में, आज़ादी के बाद में, ये हमारे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर बने असम के. एंड वॉज ऑल्सो कॉल्ड द आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न असम. और इनको मॉडर्न असम जो हमारा हुआ है उसका आर्किटेक्ट भी बोला जाता है. हु इज़ ही? गोपीनाथ बारदोले. नेक्स्ट वन, ही अचीव्ड फेम एज अ फिल्म डायरेक्टर. इन्होंने एज अ फिल्म डायरेक्टर फेम अचीव किया है. हिज फर्स्ट फिल्म, जो इनकी फर्स्ट फिल्म हुई है, पंथेर पंचाली, वॉन मैनी इंटरनेशनल अवार्ड अलोंग विद अर्पितो जीतो एंड अपुर संसार. द थ्री फिल्म्स फ्रॉम अपू तंगोली. इनकी जो फर्स्ट फिल्म हुई है पंथेर पंचाली, इन्होंने बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल अवार्ड्स विन किए हैं. किसके साथ में मिलके? अर्पितो जीतो एंड अपुर संसार के साथ में. ओके, इनका नेम सत्यजीत रॉय. नेक्स्ट वन, ही रिनोवेंट कार्नेटिक वोकलिस्ट. शी वॉज द फर्स्ट म्यूजिशियन टू बी अवॉर्डेड विद दिस ऑनर. ये हमारा एक कार्नेटिक वोकलिस्ट होता है. वोकलिस्ट मीन्स सिंगर, कार्नेटिक मीन्स जो कर्नाटक के संगीतकार हुए हैं, कर्नाटक के जो संगीतकार हुए हैं. शी वॉज द फर्स्ट, लेडी हैं वो, फर्स्ट म्यूजिशियन हुई हैं जो इस अवार्ड से नवाजी गई है, मतलब फर्स्ट लेडी हुई हैं जिनको ये फर्स्ट अवार्ड, ये अवार्ड मिला है. ओके, हु इज शी? MS सुब्बू लक्ष्मी. नेक्स्ट वन, फिफ्थ वन, ही वॉज अ फ्रीडम फाइटर नॉन फॉर हिज नॉन वायलेंट अपोजिशन टू द ब्रिटिश रूल. ये ऐसे फर्स्ट फ्रीडम फाइटर हुए हैं जिन्होंने ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट अपोजिशन किया, बट नॉन वायलेंट, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, बिल्कुल शांति से इन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ाई की है. ही वॉज पॉपुलरली कॉल्ड बादशाह खान. इनको बादशाह खान बोला जाता है. द खान ऑफ खान, खानों का खान इनको बोला जाता है. एंड फ्रंटियर गांधी भी इनको बोला जाता है. हु इज़ ही? खान अब्दुल गफ्फार खान. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट आवर सिक्स वन, ही वॉज एन इंडियन वोकलिस्ट इन द हिंदुस्तानी क्लासिकल ट्रेडिशन. ये हमारे एक इंडियन संगीतकार हुए हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल ट्रेडिशन के अंदर. ही इज़ फेमस फॉर ख्याल फॉर्म ऑफ सिंगिंग. ये मतलब एक सिंगिंग की फॉर्म होती है ख्याल फॉर्म, उसके ये फेमस सिंगर रहे हैं. कौन है वो? भीमसेन जोशी. नेक्स्ट वन, ही वॉज एन एडवोकेट ऑफ नॉन वायलेंस एंड ह्यूमन राइट. ये हमारे एक एडवोकेट रहे हैं ऑफ नॉन वायलेंस. सेम टू सेम इनके जैसे अब्दुल गफ्फार खान के अगेंस्ट के लिए हमने पढ़ा था, नॉन वायलेंट इन्होंने पोजीशन की थी, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं. तो ऐसे ही ये हमारे एक एडवोकेट हुए हैं, नॉन वायलेंस एडवोकेट हुए हैं, एंड ह्यूमन राइट के आपके ये एडवोकेट थे. ही इज़ कंसिडर्ड बाय मैनी एज द स्पिरिचुअल सक्सेसर ऑफ महात्मा गांधी. इनको जो महात्मा गांधी थे उनके आध्यात्मिक गुरु भी बोला जाता था. आध्यात्मिक स्पिरिचुअल सक्सेसर आपका होता है जिन्होंने उनको आध्यात्मिक ज्ञान दिया हो.
ही इज बेस्ट नोन फॉर बुधान आंदोलन, इनको बुधान आंदोलन के लिए भी बहुत अच्छे से जाना जाता है। हु इज ही? विनोबा भावे। ओके, आवर नेक्स्ट वन, ये आपकी पिक्स यहाँ इन्होंने शो की हुई है, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, रविशंकर, सत्यजीत रॉय एंड विनोबा भावे। एंड नेक्स्ट वन इज आवर help box. With the help box you have to fill that, all fill in the blanks. Next one, our fact to know. फर्स्ट इंडियन टू रिसीव भारत रत्न कि जो फर्स्ट इंडियन हुए हैं जिनको भारत रत्न मिला है, हु वर दे? फर्स्ट श्री राजगोपालाचार्य, CV रमन, एंड नेक्स्ट वन S राधाकृष्णन। Okay, with this our chapter is done. You have to complete you have to fill complete in your book and keep watching. Thank you, students.